चॉकलेट कहाँ गई? ये ऐसे कौन कर रहा है? दादी क्या हुआ आपको? अनाया दांत में बहुत दर्द हो रहा है। अच्छा, इसका मतलब सारी चॉकलेट आपने खाई है? हाँ अनाया। हो गया ना दांत में दर्द? चलो डॉक्टर के पास दिखा के आते हैं। चलो बेटा। डॉक्टर अंकल देखो, मेरी दादी के दांत में दर्द हो रहा है। अरे आपकी दादी के दांत इतने खराब क्यों हो रहे हैं? दादी चुपके से मेरी सारी चॉकलेट खा जाती है। आंटी जी इतनी चॉकलेट मत खाया करो। दादी ऐसे नहीं मानेगी, दादी के सारे दांत ही निकाल दो।